guys, so today's recipe is this super cheesy Maggi which you can make in microwave in just 3 minutes. So yeah, let's get started. सबसे पहले हम एक बोल लेंगे, थोड़ा सा बड़े साइज़ का बोल, एंड उसमें हम ऐड करेंगे अराउंड 1 कप ऑफ वाटर. एंड फिर हम उसमें ऐड करेंगे हमारा मैगी टेस्ट मेकर जो मैगी के पैकेट में ही अवेलेबल होता है. एंड नाउ विद द हेल्प ऑफ अ फोक और स्पून हम इसे अच्छी तरह डिल्यूट कर देंगे वाटर में, जस्ट लाइक दिस. एंड उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मैगी आपको ऐसे ही पूरा स्लैब ऐड नहीं करना है, यू जस्ट हैव टू ब्रेक इट अ लिटिल बिट जस्ट लाइक दिस. एंड उसे हल्का सा डिप करना है वाटर में. एंड नाउ वील माइक्रोवेव इट ओनली फॉर 30 सेकेंड्स. आप बस इसे 30 सेकेंड्स के लिए माइक्रोवेव में हीट करेंगे. इससे मैगी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी सो दैट वी कैन वर्क विद द मैगी फर्दर. नाउ आफ्टर 30 मिनट्स हम इसे माइक्रोवेव से निकालेंगे एंड यू कैन नोटिस एट दैट टाइम ऑल्सो दैट ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी. एंड अब हम इसमें ऐड करेंगे वेजीज. फर्स्टली वी आर एडिंग सम वेरी फाइनली चॉप्ड कैप्सिकम. आप प्लीज़ इसमें अनियंस ऐड मत करना बिकॉज अनियंस थोड़ा सा रॉ टेस्ट करते हैं, वो कुक नहीं होते हैं अच्छी तरह माइक्रोवेव में. सो हेयर वी आर एडिंग टमेटोज़. हमने सिर्फ कैप्सिकम एंड टमेटोज़ ऐड किए हैं. आप इसमें बॉइल्ड स्वीट कॉर्न्स भी ऐड कर सकते हैं, कैरेट्स भी ऐड कर सकते हैं. एंड अब हम सारी वेजीज़ को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे मैगी के साथ. एंड ट्राई टू डिप द मैगी इन वाटर एज मच एज यू कैन. लाइक हियर यू कैन सी कि हम अच्छी तरह मैगी को डिप कर रहे हैं पानी में. एंड अब हम इस मैगी को माइक्रोवेव करेंगे फॉर 2 मिनट्स एंड 30 सेकेंड्स. 2 मिनट 30 सेकेंड्स में ये रेडी हो जाती है. अदरवाइज़ अगर आपको सूपी नहीं थोड़ी सी ड्राई मैगी चाहिए तो आप इसे 30 सेकेंड्स और माइक्रोवेव कर लीजिएगा. एंड आफ्टर 2 मिनट 30 सेकेंड्स योर मैगी विल बी कम्प्लीटली रेडी. अब इसे सुपर चीज़ी बनाने के लिए हम सबसे पहले ऐड करेंगे 1 फुल स्लाइस ऑफ चीज़. आप यहाँ पे प्रोसेस चीज़ या मोज़रेला चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, कोई भी चीज़, एनी चीज़ विल वर्क. एंड देन वी आर टॉपिंग इट विद लॉट्स ऑफ ऑरिगेनो और पिज़्ज़ा सीजनिंग, आपके पास जो भी अवेलेबल है. अगर आपको अपनी मैगी थोड़ी स्पाइसी चाहिए तो आप यहाँ पे थोड़े से चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं. एंड फाइनली वी आर टॉपिंग इट विद सम ब्लैक ऑलिव्स. ब्लैक ऑलिव्स कम्प्लीटली ऑप्शनल हैं बट दे ऐड रियली नाइस टेस्ट. एंड अब चीज़ को मेल्ट करने के लिए हम फिर से इसे माइक्रोवेव करेंगे जस्ट फॉर 20 सेकेंड्स. And after 20 seconds your completely nice cheesy Maggi will be ready. So here you can see guys, it's completely ready. Just under 3 minutes आप ये super cheesy Maggi बना सकते हैं and which you are only making in a bowl. आपको ज़्यादा इसके लिए कोई utensils की भी ज़रूरत नहीं है. And it turned out really nice. So please do try it and let us know how it turned out for you. And for more such recipes, please subscribe to our YouTube channel. Take care. Bye-bye.